وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. فآت ذا القربى بس دیجئے ذی القربہ قریبی شخص کو قربت والے کو حقہ اس کا حق والمسکین اور مسکین کو بھی وابن السبیل اور مسافر کو بھی رستے کے بیٹے کو یعنی مسافر کو پس دے دیجئے قربت والے کو قربت والا قریبی رشتہ دار قربت والے کو اس کا حق دیجئے والمسکین اور مسکین کو بھی وابن السبیل اور رستے کے بیٹے یعنی مسافر کو بھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے خطاب آپ کو ہے آپ بھی مراد ہیں اور آپ کے واسطے سے آپ کی پوری امت بھی مراد ہے. تو اسے پتہ لگا کہ قریبی شخص کا بھی حق ہوتا ہے اور مسکین کا اور مسافر کا بھی حق ہوتا ہے تو انسان کے مال میں ان کا بھی حق ہونا چاہیے اور انسان اپنے مال میں ان کا بھی حصہ رکھے اور جس کی ضرورت ہو انسان خود دھیان رکھے اور انسان دھیان رکھ کے اس کی ضرورت پوری کرے خواہ وہ قریبی رشتہ دار ہو خواہ وہ یتیم ہو مسکین ہو خواہ وہ مسافر ہو. انسان کے مال میں مال کا حق زکوٰۃ ہوتا ہے جو فرض ہے اور اگر اسلامی مملکت قائم ہو تو وہ پھر اسلامی حکومت کو زکوٰۃ دینی ہوتی ہے. زکوٰۃ کے علاوہ بھی انسان کے مال میں حق ہوتا ہے. زکوٰۃ تو مخصوص مصارف کے لیے جو مصارف اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں 8 مصارف بیان کیے ہیں زکوٰۃ کے ان مصارف میں زکوٰۃ استعمال ہوتی ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. تو یہ 8 مصارف ہیں زکوٰۃ کے سورۃ توبہ میں موجود ہیں سورۃ توبہ آیت نمبر 60. تو اس آیت کریمہ کے مطابق زکوٰۃ کے مصارف زکوٰۃ جو ہے یہ فقیروں کے لیے ہے مسکینوں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو زکوٰۃ اکٹھے کرتے ہیں والعاملین علیہا والمؤلفة قلوبهم اور ان لوگوں کے لیے تالیف قلبی کے لیے یعنی اگر کچھ لوگ جو ہیں وہ اسلام لانے والے ہوں وہ غیر مسلم ہیں اور ان کے اسلام لانے کی امید ہے یا ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں تو ایسے لوگوں کو دل نرم کرنے کے لیے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. وہ پھر رقاب گردن آزاد کرنے میں غلام وغیرہ ہوں ان کو آزاد کرنے میں
والغارمین، نہ کوئی چٹی والا ہو، کسی پر قرض ہو، کسی پر کوئی مشکل آ پڑے، کسی کا کوئی نقصان ہو جائے، وفی سبیل اللہ، اللہ کے رستے میں، وابن السبیل، اور مسافر، ان لوگوں کے لیے تو زکوٰۃ ہے. اگر اسلامی حکومت قائم ہو، اسلامی حکومت کو دی جائے گی، اسلامی حکومت ان مصارف میں سے، ان تمام مصارف پہ زکوٰۃ خرچ کرے گی، یا جس مصرف پہ زیادہ ضرورت ہو اس پہ خرچ کرے گی. لیکن انسان کے مال میں صرف زکوٰۃ کا حق نہیں ہے، زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہوتا ہے. حدیث مبارکہ میں ہے، ان فی المال حق سوا الزکاۃ، انسان کے مال میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہے. اب اگر اسلامی مملکت قائم ہے اور اسلامی مملکت نے نماز کا، زکوٰۃ کا ادارہ سسٹم قائم کیا ہوا ہے، تو اب زکوٰۃ تو اسلامی مملکت کو دی جائے گی. تو اس کے باوجود اسلامی مملکت نے عمومی طور پہ ان مصارف پہ خرچ کرنا ہے، یا ان میں سے بعض مصارف پر، اگر اس کے باوجود انسان کو کوئی غریب نظر آتا ہے، کوئی مسکین نظر آتا ہے، کوئی رشتہ دار نظر آتا ہے، کوئی مسافر نظر آتا ہے، انسان اپنی زکوٰۃ ادا کر چکا ہے، تو انسان پر یہ بھی ضروری ہے کہ انسان ان کا بھی دھیان کرے. اگر ایک انسان صاحب استطاعت ہے، زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد بھی وہ صاحب استطاعت ہے، اللہ نے اسے مال دیا ہے، تو انسان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ انسان ضرورت مند پر بھی خرچ کرے. جیسے کہ حدیث مبارکہ ہے، ان فی المال حق سوا الزکاۃ، مال میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہوتا ہے. مال کا حق صرف زکوٰۃ نہیں ہے، زکوٰۃ کے علاوہ بھی مال میں حق ہوتا ہے. جی نہیں، ہمارے ملک میں کوئی ہم کہیں زکوٰۃ کا نظام قائم ہے، زکوٰۃ کا تو نظام قائم ہی نہیں ہے. تو جہاں زکوٰۃ کا نظام قائم نہیں ہے، وہاں تو اب جس طریقے سے بھی زکوٰۃ اکٹھی کی جائے، اگر کوئی تنظیم ہے، کوئی ادارہ ہے، یا انسان دیکھے جائے، انسان زکوٰۃ دے سکتا ہے. تو میرا انہیں عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کہے جی مجھ پر اتنی میں صاحب نصاب تھا، مجھ پر اتنی زکوٰۃ تھی، میں نے زکوٰۃ دے دی، یہ میری کوئی ذمہ داری نہیں ہے. نہیں، اسلام کا تقاضا یہ ہے کہ اگر ایک انسان زکوٰۃ ادا کر بھی دے سال کے سال، اس کے علاوہ بھی انسان کے مال میں حق ہوتا ہے. صحیح حدیث ہے، ان فی المال حق سوا الزکاۃ. حدیث مبارکہ میں آتا ہے، یہ جامع ترمذی کی روایت ہے کہ حضرت فاطمہ بنت قیس سے مروی ہے، حدیث صحیح ہے یہ، حضرت فاطمہ بنت قیس سے مروی ہے، فرماتی ہیں، سألتو، میں نے سوال کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، او سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی اور نے سوال کیا. راوی کو شک ہے کہ حضرت فاطمہ بنت قیس نے خود سوال کیا، صحابیہ نے، یا حضرت فاطمہ بنت قیس کی موجودگی میں کسی نے سوال کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا زکوٰۃ کے بارے میں، تو آپ نے فرمایا، ان فی المال الحق سوا الزکاۃ، مال میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہوتا ہے. یعنی صرف زکوٰۃ انسان دے کے مطمئن ہو کے نہ بیٹھ جائے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید تائید کے لیے یہ آیت کریمہ تلاوت کی، سورہ بقرہ کی، لیس البر ان تولوا وجوہکم. سورہ بقرہ کی اس آیت کریمہ میں کیا ہے؟ سورہ بقرہ کی یہ آیت کریمہ بہت اہم ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ تلاوت کی. اس آیت کریمہ سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کے مال میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 177 177. اس آیت کریمہ میں یہ ہے، یہ اصل میں یہ آیت کریمہ قبلہ جو تبدیل ہوا تھا اس زمن میں نازل ہوئی ہے. جب قبلہ چینج ہوا تھا تو منافقین نے، یہودیوں عیسائیوں نے، فتنے کا بازار گرم کر دیا کہ جی پہلے یہ بیت المقدس کو منہ کرتے تھے، اب یہ بیت اللہ کو منہ کر رہے ہیں، تو پہلے صحیح نہیں تھا یا اب صحیح نہیں ہے، کبھی یہ اس طرف منہ کرتے ہیں، کبھی یہ اس طرف منہ کرتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہروں کو مشرق کی طرف کر لو یا مغرب کی طرف کر لو، نیکی یہ نہیں ہے. مدینہ منورہ میں جب وہ بیت المقدس کو منہ کرتے تھے تو شمال کی طرف منہ ہوتا تھا، اب ان کو حکم دیا گیا کہ وہ جنوب کی طرف، یعنی خانہ مکہ مکرمہ، خانہ کعبہ کی طرف منہ کر لیں. مدینہ منورہ سے وہ جنوب بنتا تھا. تو نیکی یہ نہیں ہوتی کہ ایک انسان شمال کی طرف منہ کر رہا ہے، کہ جنوب کی طرف منہ کر رہا ہے، کہ مشرق کی طرف منہ کر رہا ہے، کہ مغرب کی طرف منہ کر رہا ہے. نیکی تو اللہ کا حکم ماننا ہے. ولیکن البر، نیکی یہ ہے جو ایمان لائے اللہ پر، والیوم الآخر، آخرت کے دن پر، والملائکتی، فرشتوں پر، والکتاب، کتابوں پر، والنبیین، اور نبیوں پر. نیکی کیا ہے؟ نیکی یہ ہے، وآت المال علی حبه ذوی القربی، کہ انسان مال دے مال کی محبت کے باوجود. علی حبه سے مراد یا تو مال کی محبت ہے، یا علی حبه سے مراد اللہ کی محبت ہے. انسان اللہ کی محبت کے تقاضے کے طور پر
माल दे या माल की मोहब्बत के बावजूद इंसान माल दे, ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वबन सबीली वसाइलीन वफिर रिक़ाब, करीबी लोगों को, यतीमों को, मिसकीनों को, मुसाफिरों को, सवाल करने वालों को। अब सवाल करने वाला आएगा एक इंसान के, मैं तो ज़कात दे चुका हूँ। नहीं, अगर आपके पास है तो सवाल करने वाले का भी हक है। और फिर रिकाब और गर्दन आज़ाद करने में, वह अकाम असलात व आत ज़कात, ये है जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तदलाल फरमाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आपने फरमाया, जो हदीस मुबारक अभी आपके सामने रखी है तिरमिज़ी की, आपने फरमाया माल में ज़कात के अलावा भी हक है। और दलील के तौर पर आपने ये आयत करीमा तिलावत की। इस आयत करीमा से कैसे साबित हुआ माल में ज़कात के अलावा भी हक है? कि अल्लाह फरमाते हैं कि इंसान माल की मोहब्बत के बावजूद फ़लाँ फ़लाँ लोगों को माल अदा करे, और फिर अल्लाह फरमाते हैं फिर वो नमाज भी कायम करे और ज़कात भी दे। ज़कात देने का अलग ज़िक्र फरमाया, और करीबियों को, मिसकीनों को, मसाकीन को, मुसाफिरों को, सवाल करने वालों को, गर्दन आज़ाद करने में अलग उसका हुक्म दिया। तो ज़कात अदा करना ये एक अलग एक सिस्टम है, एक अलग तरीक़ेकार है, ये एक इज्तिमाई तरीक़ेकार है कफालत का, जो हुकूमती सरपरस्ती में होता है अगर हुकूमत कायम हो। अगर हुकूमत कायम ना हो तो जिस हद तक वो चल रहा है, जैसे एक इनफरादी सिलसिला भी होता है इंसान का। अब घर में कोई मांगने वाला आ जाए, कोई पड़ोसी जो है उसको ज़रूरत है, कोई रिश्तेदार को ज़रूरत है, किसी को कर्ज़ चाहिए, कोई और मसला है इंसान के, जो मैं तो ज़कात अदा कर चुका हूँ तो ये बात मुनासिब नहीं है। तो ज़कात के अलावा भी इंसान के माल में हक़ होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत करीमा से इस्तदलाल फरमाया, फरमाया फ़ातिज़ल क़ुरबा हक़ के, करीबी शख्स को उसका हक दो। अब एक शख्स के मैं ज़कात अदा कर चुका हूँ, नहीं, अगर करीबी की ज़रूरत है तो उसको फिर भी देना होगा, और ये करीबी पर एहसान नहीं है, ये उस पर एहसान नहीं है। इंसान जो है वो एहसान करके के लो जी देखो मैं तुम्हारे साथ नेकी कर रहा हूँ, तुम्हारे साथ हुस्ने सलूक कर रहा हूँ, ये इंसान का उस पर एहसान नहीं है, ये उसका हक है। अगर एक इंसान अदा ना करे तो गोया के इंसान ने उसका हक अपने पास रखा है। इसको इस तरह समझें जैसे, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, जैसे मैंने किसी का कर्ज़ अदा करना है तो मैं उसका कर्ज़ अदा करके एहसान तो नहीं जितलाऊंगा कि भाई मैंने तुम्हारा कर्ज़ अदा कर दिया है, वो उसका हक था, मैंने उसको देना है। तो मैंने एक शख्स का कर्ज़ अदा करना है तो मैं उसको कर्ज़ अदा करूँ तो मैंने तो उसका हक अदा किया। अगर मैं उसको कर्ज़ अदा ना करूँ तो गोया कि उसका हक मेरे खाते में पड़ा हुआ है, मुझ पर एक बोझ है, एक ज़िम्मेदारी है, और अगर मैं उस बोझ को उतारता हूँ तो मैंने अपने ऊपर से एक बोझ उतारा है, एक ज़िम्मेदारी पूरी की है, जिस बोझ को उतारने में मुझे दिल में ये एहसास हो कि मैंने अपनी एक ज़िम्मेदारी पूरी कर दी है। ये ना मैं समझूँ कि मैंने एक बहुत बड़ी नेकी कर दी है और मुझे अगले बंदे से सिला चाहिए और अगला बंदा मेरा एहसान मंद हो, नहीं, ये उसका हक है। तो करीबी शख्स को उसका हक दो, वल मिस्कीन, और मिस्कीन को भी, मिस्कीन का भी हक होता है। मिस्कीन अगर हमारे पास आए और वो ज़रूरतमंद हो, हमारा काम तो ये है कि हम खुद तलाश करें, अगर हम हमारे पास आए तो उसका हक है कि हम उसको दें। अगर नहीं देंगे तो गोया कि हमारे ऊपर एक ज़िम्मेदारी, एक कर्ज़ है, जिस तरह एक शख्स के ऊपर कर्ज़ होता है उसको टेंशन होती है, इस तरह करके इंसान को इसकी टेंशन होनी चाहिए। वह अपने सबील मुसाफिर का भी हक होता है। और इन तीनों में से करीबी शख्स को पहले ज़िक्र किया, करीबी शख्स पर खर्च करना इसका अजर डबल होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको, इस पर दो अजर मिलते हैं, एक अजर तो सदक़े का, खर्च करने का, और दूसरा अजर सिले रहमी का। तो करीबी शख्स के बहुत से हुकूक हैं, तो करीबी शख्स को पहले जिक्र किया। कुरान करीम की आयत करीमा नाजिल हुई, चौथे बारे की पहली आयत है, लन तनालुल बिर हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, तुम लोग उस वक्त तक नेकी को नहीं पहुँचोगे, नेकी की मेराज को नहीं पहुँचोगे, हत्ता कि तुम वो खर्च ना करो जिसको तुम पसंद करते हो। इंसान अपनी पसंदीदा चीज़ जब तक खर्च ना करे तब तक इंसान नेकी के मेराज को नहीं पहुंच सकता। छोटी मोटी नेकी इंसान कर लेता है, असल नेकी क्या है कि इंसान अपनी पसंदीदा चीज़ जो जिसकी इंसान को ज़रूरत है, जो इंसान को अच्छी लगती है, इंसान वो अपने आखरत के लिए अल्लाह के पास ज़खीरा करे, ये सबसे ये है नेकी। जी, वही अरज़ करने लगा हूँ, ये है असल नेकी। जब ये आयत करीमा नाजिल हुई तो सहाबा किराम तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर, अल्लाह के हुक्म पर अमल करने के लिए वो तो तैयार थे। तो सैयदना तलहा जो हैं, अबू तलहा हैं शायद, सैयदना अबू तलहा, वो कहते हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई उस वक्त मैं मदीना मुनव्वरा का मालदार शख्स था, मेरे पास काफ़ी माल था, और मेरा सबसे पसंदीदा माल मेरा बाग था जो मुझे सबसे महबूब था।
और मैं पहले कई दफ़ा जिक्र कर चुका हूँ क्लास के अंदर कि उस ज़माने में सनतें तो होती नहीं थी। उस ज़माने में बाग की हैसियत ऐसे जैसे कि आज किसी के पास कोई फैक्ट्री है, कोई मिल है, कोई मिल ओनर है। तो उस ज़माने में खेती बाड़ी की बड़ी अहमियत होती थी, और खेती बाड़ी में भी एक बंदा बाग का मालिक है, और बाग भी ऐसा जो कि बड़ा जो है ना वो फल देता है। और तो वो कहते हैं कि मेरा सबसे मैं बड़ा मालदार था और बड़ा खुशहाल शख्स था, और मेरा जो कीमती तरीन माल था, जो मुझे सबसे पसंद था, वो मेरा वो बाग था। तो जब ये आयत नाजिल हुई तो सहाबा किराम तो अमल करते थे, अमल करने से वो तो इल्म और अमल इकट्ठा सीखते थे, उनके कौलो फिल्म में तजाद नहीं होता था। तो हज़रत अबू तलहा कहते हैं, ए अल्लाह के रसूल, मेरा वो बाग अल्लाह के राह में मैं देना चाहता हूँ, मुझे सबसे पसंद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बखिन बखिन, आपने फरमाया कि खुशखबरी हो, ये तो बड़ी बड़ी ज़बरदस्त तिजारत है, बहुत मुबारक तिजारत है। आपने हौसला अफजाई फरमाई। फिर अबू तलहा ने पूछा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मैं आपको देता हूँ, आप जिस पर ख़र्च करना चाहते हैं ख़र्च करें। आपने फरमाया कि तुम्हारे रिश्तेदारों में कौन लोग मौजूद हैं। तो अबू तलहा कहने लगे, मेरे रिश्तेदारों में चचा के बेटे मौजूद हैं। तो फरमाया कि तुम अपना ये बाग अपने चचा के बेटों में तकसीम कर दो। ये नहीं फरमाया कि दीगर मसाकिन में तकसीम कर दो, फरमाया अपने चचा के बेटों में तकसीम कर दो। यानी गोया कि वहाँ दो अजर मिलेंगे, एक सदक़े का भी अजर मिलेगा और एक सिला रहमी का भी अजर मिलेगा। सिला रहमी ये बहुत ज़रूरी है, और जो लोग सिला रहमी करते हैं उनके लिए अल्लाह ने बड़ा अजर रखा है, और जो लोग सिला रहमी नहीं करते उनके लिए बड़ी वईद है। हदीस मुबारक है, सही हदीस मुबारक है, ला यदखुलुल जन्नत क़ाति'उन, क़त रहमी करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, वलियाज़ु बिल्लाह। और एक और हदीस मुबारक कुरान करीम के आयत से साबित होता है, जो लोग सिला रहमी नहीं करते तो ऐसे लोग लानती हैं, वलियाज़ु बिल्लाह, इन पर अल्लाह की लानत है। सूरह मोहम्मद में अल्लाह फरमाते हैं, फ़हल असैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि व तुक़त्तिउ अरहामकुम, शायद के अगर तुम हुक्मरान बन जाओ, अगर तुम्हें विलायत मिल जाए, तुम मालदार हो जाओ, साहिब इख्तदार हो जाओ। जब इंसान के पास माल आता है, इख्तदार आता है, फिर इंसान उसमें तकबर आ जाता है, फिर इंसान मुतकबिर होना शुरू हो जाता है। कल्ला इन्नल इंसान लयतगा और रास्तगना, इंसान सरकश होता है जब वो अपने आप को गनी पाता है। तो अल्लाह फरमाते हैं, शायद कि अगर तुम्हें इख्तदार मिले, अन तुफ़सिदू फिल अर्ज़ी, तो तुम ज़मीन में फसाद करने लगो, व तुक़त्तिउ अरहामकुम, और तुम रहम काटो, क़त्ल रहमी करो। उलाइकल्लज़ीना लअनहुमुल्लाहु, यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत कर दी। फ़असम्महुम व अअमा अबसारहुम, इनको अल्लाह ने बहरा बना दिया और इनकी आँखों को अंधा कर दिया, वलियाज़ु बिल्लाह। तो जो लोग इख्तियार इख्तदार माल दौलत मिलने के बाद फितना फसाद करते हैं, क़त्ल रहमी करते हैं, तो ऐसे लोग लानती हैं, वलियाज़ु बिल्लाह। एक और आयत में फ़रमाया, والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار, जो लोग अल्लाह के वादे को उसके पुख्ता होने के बाद तोड़ देते हैं और जिसको अल्लाह ने मिलाने का हुक्म दिया उसे काटते हैं, ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل, इसमें कतर हमी भी आ जाती है और दीगर चीज़ें भी आ जाती हैं। वयुफ़सिदून फ़िल अर्ज़, और जो ज़मीन में फसाद करते हैं, उलाइका लहुमुल लअनतु, ऐसे लोगों पर ही लानत है, वलहुम सूउद्दार, और इनके लिए बहुत बुरा ठिकाना है, वलियाज़ु बिल्लाह। सिला रहमी इतना बड़ा अमल है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मेरे सहाबा, क्या मैं तुम्हें ऐसे अमल के बारे में ख़बर ना दूँ जो रातों के क़ियाम से, दिनों के रोज़ों से बहुत अफजल है। तो सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, क्यों नहीं है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर ख़बर दीजिए। तो आपने फरमाया, इस्लाहु ज़ातिल बैन, अगर लोगों में रिश्तेदारी में इख्तलाफ हो तो उसमें सुलह करा दिया करो, ये ऐसा अमल है जो रातों के क़ियाम से और दिनों के रोज़े से भी अफजल अमल है। और साथ ही आपने फरमाया, व फसादु ज़ातिल बैन ही अल हालिका, और लोगों में फसाद डालना, रिश्तेदारियों को अलग अलग करना, गीबत करना और लगाई बुझाई और इधर की बातें उधर, उधर की बातें इधर, और इसकी वजह से झगड़ा पैदा हो, फरमाया कि आपस में फसाद डालना ही अल हालिका, ये तो मूंढने वाली चीज़ है। फिर आपने फरमाया कि मैं ये नहीं कहता कि ये सर मूंढ दे, हलक कहते हैं सर मूंढने को, हज वगैरह के मौके पर ये इंसान सर मूंढता है, उसको हलक कहते हैं। आपने फरमाया कि आपस में फसाद डालना ये तो मूंढने वाली चीज़ है। फिर फरमाया, मैं ये नहीं कहता कि ये बालों को मूंढती है, ये दीन को मूंढ देती है, ये इंसान की नेकियों को मूंढ देती है ये चीज़। जब इंसान कतर रहमी करता है या इंसान कतर रहमी का बाइस बनता है,
इंसान लोगों के दरमियान फसाद डालता है, वाले याज़ुबिल्ला। बहरहाल सिले रहमी के बारे में बहुत सारे जो हैं वो आयात और अहादीस मुबारक मौजूद हैं, तो अल्लाह ताला जो है वो हमें सिले रहमी करने वाला और अल्लाह ताला हमें लोगों के दरमियान सुलह करवाने वाला बनाए। सुलह करवाने के लिए अगर झूठ भी बोलना पड़े तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वो झूठ नहीं होता। हदीस मुबारक में है, लैस अल कज़्ज़ाबु अल्लज़ी युस्लिहु बैनन नास, जो बंदा लोगों में सुलह करवाए वो झूठा नहीं हो सकता, झूठा होता ही नहीं है, चाहे वो खिलाफ वाकया बात करे। वो झूठा कैसे हो सकता है? यकूलु खैरन व यनमी खैरन, अच्छी बात कह रहा है, अच्छी बात को फ़रोग दे रहा है, झूठा कैसे हो सकता है? तो सिला रहमी और सुलह करवाना ये इतनी बड़ी चीज़ है जी। देखिए सिला रहमी का लफ्सी मतलब है रहम को मिलाना, रहम, और रहम का ताल्लुक़ होता है रिश्तेदारी का ताल्लुक। जब अल्लाह ताला ने रहम को पैदा फरमाया, हदीस मुबारक में सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है, तो रहम जो है वो अल्लाह के अर्श से अब लटका हुआ है और वह रहम निदा लगाता है, वो कहता है कि जिसने मुझे मिलाया उसे अल्लाह मिलाया, जिसने मुझे काटा उसे अल्लाह काटे। तो सिला रहमी का मतलब है रहम को मिलाना। अब रहम का लफ्ज़ी मतलब है रिश्तेदारी, ताल्लुक़। अब रिश्तेदारी और ताल्लुक़ में जो रिश्तेदारी जितनी करीब होती है उसका उतना बड़ा हक होता है। सिला रहमी में सबसे बड़ा हक माँ बाप का, बीवी बच्चों का, औलाद का, फिर बहन भाई का, और फिर ये फैलता जाता है आहिस्ता आहिस्ता, फर्स्ट कज़न, सेकंड कज़न, और इस तरह करके ये इसका दायरा वसी होता रहता है। और एक तो है कि सिले रहमी के अंदर हमारे, जैसा मैंने जिक्र किया कि माँ बाप, औलाद, बीवी बच्चे, औलाद, सबसे पहले ये जितने करीबी हैं इनसे हुस्न सलूक करना, ये भी सिले रहमी में आता है। बाज़ दफ़ा हम सिले रहमी समझते हैं कि जी किसी कज़न से हम अच्छा ताल्लुक, अच्छा सलूक कर रहे हैं, हम कहते हैं फलां अच्छा सलूक करता, हम भी अच्छा सलूक करेंगे, ये सिला रहमी नहीं होती। ये तो हम उसको जवाब दे रहे हैं, सिला रहमी है कोई हमसे बुरा सलूक करे हम जवाब में अच्छा सलूक करें। ये सिर्फ कज़न से नहीं होता, ये सिर्फ रिश्तेदार से नहीं होता, सबसे पहले ये बीवी बच्चों माँ बाप से होता है। हम घर के अंदर जो है वो गालम गलोच कर रहे हैं, घर के अंदर जो है वो हमसे हर बंदा डरता है और हमसे बात करने को तैयार नहीं है डर के मारे, और हम जो है ना ख़ानदान के अंदर या दोस्तों के अंदर हम बड़े नरम दिल मशहूर हैं, तो ये इंसान सिला रहम नहीं है, सिला रहमी करने वाला नहीं है, ये शख्स कतः रहमी करने वाला। सिला रहमी का ताल्लुक सबसे पहले जो इंसान के जितने करीबी रिश्तेदार है, उम्मा का व अबा का, सुम उख्ता का व अखा का, सुम अदना का अदना का, सबसे पहले इंसान के माँ बाप, फिर उसके बहन भाई, फिर जो जितना करीबी हो उसके मुताबिक। तो जैसा मैंने जिक्र किया कि फ़र्स्ट कज़न, सेकेंड कज़न, थर्ड कज़न, ये दायराकार बढ़ता रहता है, और अगर आप गहराई में जाएं तो तमाम इंसान एक दूसरे के रहम के साथ मुतालिक जुड़े हुए हैं। अगर दूसरी पुश्त पे, तीसरी पुश्त पे, चौथी पुश्त पे, दसवीं पुश्त पे नहीं मिलते तो अम्मा हवा में तो मिल ही जाते हैं। तो इस एतबार से तो यानी कोई भी इंसान जो है वो हम उससे अच्छा सलूक करें तो वो सिला रहमी में आ जाता है। बहरहाल ये बहुत ही वसी माना है सिला रहमी का, तो सिला रहमी वैसे इसी वसी माना के अंदर है, लेकिन जो जितना करीब है उसका उतना बड़ा हक है। हम बाज़ दफ़ा करीबी को छोड़ देते हैं, घर वाले को छोड़ देते हैं और गैरों से हम ताल्लुक़ बनाते हैं, और हदीस मुबारक के मुताबिक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ये क़यामत की निशानी है। इंसान दोस्त से तो अच्छा सलूक करे और बाप से इंसान जो है ना वो ध्यान ना करे, और इंसान जो है ना वो दीगर लोगों से अच्छा मामला करे, घर में बीवी बच्चों से इंसान का मामला अच्छा ना हो। तो सिला रहमी का सबसे ज़्यादा ताल्लुक़ जो जितना करीब होगा उससे उतना ज़्यादा सिला रहमी होगी। बहरहाल फरमाया कि बस दो कुर्बत वाले को उसका हक, ये उसका हक है, ये उस पर एहसान नहीं है। वल मिस्कीन, मिस्कीन को भी, वबन सबील और मुसाफिर को भी। ज़ालिका खैरुल लिल्लज़ीन युरीदून वजहल्लाह, ये बहुत बेहतर है उन लोगों के लिए जो अल्लाह का चेहरा चाहते हैं, जो अल्लाह को खुश करना चाहते हैं, और जो अल्लाह का चेहरा चाहते हैं यानी अल्लाह के मुबारक चेहरे का दीदार चाहते हैं क़्यामत के दिन, जो सिर्फ़ जन्नत में हो सकता है। तो जो लोग जन्नत में जाकर अपने रब का चेहरे का, मुबारक चेहरे का दीदार चाहते हैं, उनके लिए ये अमल बहुत ही बेहतर है। वह उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही लोग हैं जो असल कामयाब है, असल कामयाबी तो इसी का नाम है। हम तो फिर रजामंदी माना करते हैं, तो लफ्सी मतलब तो अल्लाह का चेहरा, तो अल्लाह का चेहरा यानी बेहतर ये है कि हम इसका असल माना करें। तो ज़्यादातर हम जो है वो हकीकी माने को छोड़कर हम मजाजी माना कर देते हैं, हकीकी माना करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए हकीकी माना करें। तो मुफस्सरीन ने यहाँ यही तफसीर की है कि जो अल्लाह का चेहरा चाहते हैं, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के मुबारक चेहरे का दीदार चाहते हैं जन्नत में, तो उनके लिए ये अमल बहुत बेहतर है, और ये अमल
इंसान को जन्नत में ले जाएगा इंशाअल्लाह। वमा आतैतुम मिन रिबा लियर्बुअ फी अमवालिन नास फला यर्बु इंदल्लाह, जो भी तुम दो मिन रिबन सूद में से, लियर्बुअ ताकि वो बढ़ जाए, रिबा का लफ्ज़ी मतलब बढ़ोतरी होता है, रिबा का लफ्ज़ी मतलब बढ़ना, परवान चढ़ना, बढ़ना, बड़ा होना, ये रिबा का लफ्ज़ी मतलब है। हमने ये लफ्ज़ पीछे पढ़ा है ज़मीन के ज़िमन में, हमने पढ़ा है अल्लाह की निशानियों में से ये है कि ज़मीन जो है वो दबी हुई होती है, ज़मीन बंजर होती है, अल्लाह ज़मीन पर पानी नाजिल करते हैं, इहतज़्ज़त तो वो हरकत में आ जाती है, वरबत, ये रबत उसी रिबा से है, फूलने लगती है, यानी ज़मीन हरकत में आ जाती है, ज़मीन के अंदर जब पानी जाता है ज़मीन जो है वो ज़िंदा हो जाती है और फिर उसके अंदर हरकत पैदा होती है और फिर फसल और फसलें और बाग, और तो ज़मीन जो है वो फलना फूलना शुरू हो जाती है, तो रबत फूलने से, बढ़ने से, इसी से रिबा है। तो रिबा का लफ्ज़ मतलब बढ़ना होता है, और सूद को भी रिबा कहते हैं क्योंकि सूद लेने वाला जब किसी को कर्ज़ देता है, माल देता है, तो वो चाहता है मैं कर्ज़ देकर, माल देकर उससे ज़्यादा माल हासिल करूं, तो इसको इसलिए अरबी ज़बान में रिबा कहते हैं, इसमें बढ़ने का माना है। तो तुम जो लोगों को सूद पर माल देते हो, तुम्हारा मकसद ये होता है कि वो लियर्बुअ फ़ी अमवालिन नास, के वो बढ़ जाए लोगों के मालों में, तुम्हारा मकसद ये होता है कि जो हम माल दे रहे हैं हमें ज़्यादा वापस मिले, 1 लाख दे रहे हैं, 1,10,000, 1,20,000 हमें वापस आए, फ़ला यर्बुअ इंदल्लाह, तो वो अल्लाह के नज़दीक नहीं बढ़ता। अल्लाह के नज़दीक तो ये बहुत बड़ा जुल्म है, एक इंसान अपना फ़ायदा सोचे और दूसरे बंदे का नुकसान हो रहा है, इंसान ये ना देखे, अगला बंदे को अपना जो है वो गोश्त काट के देना पड़े, सूद लेने वाले को इसकी कोई परवाह नहीं है, अगला बंदा जो है किस मुश्किल से कर्ज़ अदा करे, कर्ज़ अदा ना करे बल्कि वो उसके पहले सूद अदा करे फिर कर्ज़ की बारी आए, ये तो बहुत बड़ी बेरहमी है और ये बहुत बड़ा जुल्म है। तो अल्लाह के अल्लाह ज़ालिम नहीं है, अल्लाह जुल्म को प्रमोट नहीं करते, तो अल्लाह के नज़दीक ये माल बढ़ता नहीं है, अल्लाह के नज़दीक ये माल कम होता है, अल्लाह के नज़दीक ये चीज़ इंसान के माल में बेबरकती पैदा करके माल को तबाह व बर्बाद कर देती है। सूरह आले इमरान में फरमाया, सूरह बकरा के आखिर में, يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ, अल्लाह सूद में सूद को मिटा देते हैं, وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ, सदक़ात को अल्लाह बढ़ाते हैं, यानी वो जो हम सूद को रिबा कहते हैं कि सूद से माल बढ़ता है, अल्लाह फरमाते हैं सदक़ा असल में रिबा है, सदक़े से असल में माल बढ़ता है, अल्लाह ने लफ्ज़ रिबा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया सदक़ात के साथ, और सूद के साथ अल्लाह ने मिटाने का लफ्ज़ इस्तेमाल किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी। यानी अगर कर्ज़ देने वाला जब कर्ज़ दे तो ये तय करे कि जी मुझे ज़्यादा देना है, ये सूद होता है, ये सूद देने वाला भी लानती है, लेने वाला भी लानती है, और ये इतना बड़ा जुर्म है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ जंग है, अल्लाह ने 10 लोगों पर लानत की है इसकी वजह से, और अगर सूद के जो हैं वो 72 हिस्से करें तो एक हिस्सा अपने मांग से जना के बराबर है, वाले याज़ बिल्ला, इतना बड़ा जुर्म है। तो एक इंसान तय करके कर्ज़ पे माल दे, देने वाला लेने वाला दोनों लानती हैं, लिखने वाला गवाह सब लानती हैं, लेकिन अगर एक बंदा तय नहीं करता और अगला बंदा कहता है मुझसे इस बंदे ने एहसान किया था, मुझे जब ज़रूरत थी इसने मुझे माल दिया था, 1 लाख दिया था मुझे ज़रूरत थी, अब मैं इसको जो है वो इसका कर्ज़ अदा करूँ, इसको मैं 1 लाख रुपये अदा करूँ, वो कहता है अब मेरे पास इस वक्त पैसे आ गए हैं, मैं इसको 1 लाख नहीं देता, मैं इसको, इसने मुझ पर एहसान किया था, मैं इसको इसका अच्छा बदला देना चाहता हूँ, और ये इस्लाम का तकाजा ये है, इस्लाम का तकाजा है, इस्लाम का तकाजा ये है कि अगर एक इंसान किसी से कर्ज़ ले तय किए बग़ैर इंसान अच्छा कर्ज़ अदा करे, तो अगर एक शख्स अच्छा कर्ज़ अदा करता है तो ये सूद में नहीं आता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कर्ज़ लेते थे तो जब कर्ज़ की अदायगी करते थे तो आप कर्ज़ की अदायगी ज़्यादा करते थे। देखिए इस्लाम के अंदर कितनी खैर खूबी है कि सूद के अंदर जो इंसान के अंदर जो है वो खुद गर्जी आ जाती है कि जी मेरा फ़ायदा होना चाहिए, दूसरे को जितना नुकसान होता है होता रहे, मेरा फ़ायदा होना चाहिए, तो इस्लाम कहता है कि इंसान दूसरे का ख्याल करे। इस्लाम तो ये कहता है कि व इन काना ज़ू उसरतिन फ़नज़ीरतुन इला मैसरा, अगर जिसको आपने कर्ज़ दिया है अगर वो बंदा तंग दस्त है उसको ढील दे दो, बजाय इसके कि इंसान के नहीं जी मेरी तो चक्की चली हुई है, मेरा तो इस वक्त जो है ना वो सिलसिला चल रहा है, अब जितना सूद बढ़ता जाए, अल्लाह ये नहीं कहते, अल्लाह कहते हैं कि अगर वो ज़रूरतमंद है अगर वो कर्ज़ अदा नहीं कर पा रहा ढील दे दो उसको,
और फिर इससे बढ़कर अल्लाह फरमाते हैं वह अन तसद्दकु खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर तुम सदका ही कर दो तो ये तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है। तो इस्लाम तो हमें ऐसे उसूल देता है। तो कर्ज देने वाले को उसको कहा कि तुम बिल्कुल भी उम्मीद ना रखो कि हमने दुनिया में ज़्यादा लेना है, तुम्हें अल्लाह आखरत में ज़्यादा दें, दुनिया में भी ज़्यादा देंगे अल्लाह देंगे और आखरत में भी अल्लाह देंगे, लेकिन कर्ज़ लेने वाले को वहाँ से हुक्म है कि कर्ज़ लेने वाला वो कोशिश करे कि वो कर्ज़ अच्छा करके वापस करे। हमारे यहाँ क्या होता है, कर्ज़ ले लेते हैं, पहले कर्ज़ देने वाले कर्ज़ देते नहीं हैं, फिर कर्ज़ लेने वाले कर्ज़ ले लें तो फिर वो वापस करने का नाम नहीं लेते, वो कर्ज़ अदा कर सकते हैं फिर भी अदा नहीं करते, बिला वजह लेट करते रहते हैं। फिर बिल्कुल हलाल है, वो बिल्कुल हलाल है, ये बाकायदा दीन का हुक्म है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि आप जब कर्ज़ लेते थे तो आप ज़्यादा वापस करते थे। देखिए मैं कहता हूँ इस्लाम का हुसन देखिए, देने वाले को रोक दिया और लेने वाले को हुक्म दे दिया। देने वाले को हुक्म है कि जब तुम किसी को कोई चीज़ एहसान करो तो उससे ज़्यादा लेने की उम्मीद ना रखो, वला तमनुन तस्तकसिर, लेकिन लेने वाले को कहा कि उसने तुम पे एहसान किया है, हल जज़ाउल एहसान इल्ल एहसान, एहसान का बदला तो एहसान होता है, जब उसने तुम्हारी ज़रूरत के वक्त तुम्हारा ध्यान रखा है अब तुम उसको अदा करो तो ज़्यादा अदा करो। तो ये इस्लाम का हुसन है, लेने वाले को रोका कि तुम ज़्यादा ना लो तय करके देने वाले से ज़्यादा दो, तो दोनों तरफ से खैर होगी, दोनों तरफ से एक दूसरे के बारे में मोहब्बत के जज्बात पैदा होंगे और इस्लाम इन जज्बात को ज़्यादा से ज़्यादा परवान चढ़ाता है। वो ना ले, लेने वाला कि मैं नहीं लेता तो अच्छी बात है, लेकिन अगर देने वाला इसरार करे तो बहरहाल ये एक मोहब्बत है। देखिए एक बंदा किसी को, मैंने आपसे कर्ज़ लिया है, अगर मैं आपको ज़्यादा अदा करूँगा, अगर आप नहीं भी लेंगे तो आपके दिल में मेरे बारे में एक अच्छे जज्बात पैदा होंगे और आप कहेंगे आइंदा भी मुझसे मांगेगा मैं इसको दूंगा। इस्लाम चाहता है कि ये जज्बात पैदा हों, ना कि नफ्सा नफसी का दौर हो कि जी मेरा माल बस मेरा है, मुझे दूसरे के फ़ायदे से गरज नहीं है। इस्लाम देखिए आमतौर पर तो जब कर्ज़ दिया जाता है उसका वक्त मुकर्रर किया जाता है, एक तो अगर एक इंसान जो है वो वक्त मुकर्रर पे अदा ना कर सके, अब देखिए अदा करने वाले को अपना बोझ होना चाहिए, मैं अदा करूँ, मेरे पास सहूलत है कि नहीं मैं फिर भी अदा करूँ। बल्कि मैं कहता हूँ जिसने कर्ज़ लिया है अगर वो अदा करने की ताकत नहीं रखता उसको क्या कोशिश करनी चाहिए, उसको कोशिश करनी चाहिए कि मैंने जो ज़बान दी है मेरी ज़बान की एक अहमियत है, मेरी ज़बान का एक पास होना चाहिए, वो ये करे किसी दूसरे से कर्ज़ लेके कम से कम इसको कर्ज़ टाइम पे वापस कर दे ताकि इससे आइंदा दोबारा कभी कर्ज़ लेने के काबिल हो सके। लेकिन अगर अगला बंदा महसूस करे कर्ज़ देने वाला कि इस बंदे के हालात मुश्किल हैं तो अल्लाह का उसको हुक्म है फ़नज़ीरतुन इला मईसरा, वो उसको ढील दे दे और अगर माफ़ कर दे तो सबसे बेहतर है। हालात से अंदाज़ा हो जाता है, आम तो हालात से अंदाज़ा हो जाता है, ज़ाहिर इस्लाम में तो ज़ाहिर के लिहाज से बातें होती हैं और ज़ाहिर से बहुत सी बातें पता लग जाती हैं। फरमाया कि जो भी तुम सूद देते हो ताकि वो लोगों के मालों में बढ़ जाए अल्लाह के हानि बढ़ता, वमा आते ही तुम मिन ज़कात, और जो भी तुम ज़कात अदा करो, ज़कात के अंदर ये मक्की सूरतें हैं, मक्की सूरतों में ज़कात उस तरह करके फ़र्ज़ नहीं हुई थी, तो मक्की सूरतों में जहाँ भी ज़कात का लफ्ज़ आए सदक़े का लफ्ज़ आए तो वो ज़कात सदक़ा दोनों मुराद होते हैं। और जो भी तुम ज़कात अदा करो, ज़कात का मतलब बढ़ोतरी, पाक होना, माल का बढ़ना, जो भी तुम ज़कात अदा करो, तुरीदुना वजहल्लाही, तुम अल्लाह की रज़ा चाहो, फ़ाउलाइका हुमुल मुज़इफून, यही लोग हैं जो कई गुना कर लेते हैं, ये लोग अपने माल को कई गुना कर लेते हैं। यहाँ अल्लाह ने ये नहीं फरमाया आखिरत में, यानी दुनिया में भी उनका माल बढ़ जाता है। असल में माल किसने देना है, अल्लाह ने देना है, जो हमारे पास माल मौजूद है उसमें बरकत किसने डालनी है, अल्लाह ने डालनी है। हम असल में बाज़ दफ़ा ये नहीं देखते कि अल्लाह हमसे राज़ी हो रहा है कि नहीं हो रहा, हम अल्लाह के हुक्म पर अमल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, हम देखते हैं जी 2 जमा 2 4 करके कि हमारे पास क्वांटिटी में माल जो है वो कितना है, और हम जब इस तरह के हिसाबों किताब में पड़ जाते हैं तो ये चीज़ नुकसान पहुँचाती है इंसान को। वो शख्स काबिले मुज़म्मत है जो माल गिन गिन के रखे और 2 जमा 2 4 करके हिसाब करके रखे, अल्लज़ी जमा अमालं वअद्दद, वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा अल्लज़ी जमा अमालं वअद्दद, जो माल को जमा करके रखता है और गिनता रहता है उसके, यहसबु अन्न मालहु अखलदा, क्या वो समझता है उसका माल उसे हमेशा ज़िंदा रखेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन का करम होगा तो इंसान फ़ायदे में रहेगा, तो इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर इतमाद होना चाहिए। जिस अल्लाह ने ये माल दिए है वो ज़्यादा माल नहीं दे सकता, जिस अल्लाह ने ये माल दिया वह इस माल में बरकत नहीं डाल सकता, अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी हो थोड़े से इंसान के ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं, और अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन नाराज़ हो राज़ी ना हो तो बहुत ज़्यादा माल से भी इंसान की ज़रूरियात पूरी नहीं होती। किस इंसान को क्या गारंटी है उसके पास माल तो लाखों का हो करोड़ों का हो लेकिन उसका तबाह नहीं हो जाएगा। 9:45 बजे जाना है।
उसकी गाड़ी के एक्सीडेंट नहीं हो जाएगा, अल्लाह ना करे, सैलाब नहीं आ जाएगा, कोई जलजला नहीं आ जाएगा, कोई घर नहीं गिर पड़ेगा, क्या गारंटी है? अगर किसी का नुकसान अल्लाह ने करना है तो उसके पास लाखों करोड़ों हैं, उसका नुकसान होने लगे तो वो नुकसान ख़त्म ही नहीं होता। और जिसके पास थोड़ा माल भी हो अल्लाह की तरफ से बरकत हो, एक इंसान को बड़ा माल है लेकिन उसको ऐसी बीमारियाँ लग जाती हैं, उसका लाखों लग जाता है बीमारियों में, इलाज में इतना इतना ज़्यादा लग जाता है और इलाज फिर भी नहीं हो रहा होता। और जिसका अल्लाह ने पूरा करना होता है उसको बीमारी नहीं होती, कई दफ़ा बीमारी होती है, अल्लाह ताला ऐसे तरीके से बीमारी उसकी जो है वो अल्लाह शिफा दे देते हैं कि इंसान का खर्च ही नहीं होता। तो कहाँ कहाँ से अल्लाह इंसान का पूरा करते हैं और इंसान को कहाँ कहाँ से मिलता है, तो ये सारी अल्लाह की तरफ से होती हैं। हमारे यहाँ आम तौर पर लोगों का तसव्वुर ये है कि इंसान अगर सदका खैरात करे तो इंसान को उसका फ़ायदा आखरत में मिलता है, दुनिया में पता नहीं मिलता है कि नहीं मिलता, आखरत में मिलता है। हालांकि सही बात यह है कि इंसान जो सदका खैरात करे इंसान को उसका फ़ायदा दुनिया में भी मिलता है, आखरत में भी मिलता है। दुनिया में इंसान का माल बढ़ जाता है, लेकिन वो माल कैसे बढ़ता है, मुमकिन है हमें क्वांटिटी में नज़र ना आए, मुमकिन है क्वांटिटी में भी बढ़ता हो। कब बढ़ता है, अगले दिन बढ़ता है कि अगले साल बढ़ता है, और किस सूरत में बढ़ता है, अल्लाह ताला बीमारियां दूर करते हैं कि अल्लाह ने कोई मुसीबत भेजनी होती है, मुसीबत अल्लाह दूर कर देते हैं, अल्लाह माल में बरकत डाल देते हैं, थोड़े माल से ज़्यादा इंसान के काम हो जाते हैं, वो किस अंदाज़ से वो बरकत पड़ती है उसका इंसान को अंदाज़ा हो या ना हो, इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन पर इतमाद और तवक्कुल होना चाहिए। अल्लाह फरमाते हैं कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने किस्सा बयान किया तो वहाँ अल्लाह ने कौम शुएब का जिक्र किया कि वो लोग माप तौल में कमी करते थे। तो हज़रत शुएब की ज़बानी कुरान करीम में मौजूद है, या कौमी औफुल मिकियाल वल मीज़ान बिल क़िस्त वला तबख़सु अन्नास अशियाअहुम वला तअसौ फिल अर्ज़ मुफ़सिदीन। क्या मेरी कौम, माप तौल को इंसाफ के साथ पूरा करो, लोगों को उनके माल उनकी चीज़ें कम करके ना दो और ज़मीन में फसाद ना करो। फिर फरमाया ये जो माल अब कम होगा इंसाफ करने की वजह से, माप तौल पूरा करने की वजह से, तुम माप तौल कमी करते हो तो तुम्हें माल ज़्यादा नज़र आता है, तुम्हें मुनाफे ज़्यादा नज़र आता है। जब तुम लोगों को ज़्यादा दोगे, एक किलो लोगों को देना है, तुम एक किलो की बजाय उनको ज़्यादा दोगे, एक छटांग ज़्यादा दे दोगे तो तुम्हें मुनाफा क्वांटिटी में कम नज़र आएगा। तो फरमाया बकीयतुल्लाह खैरुल लकुम, ये जो बाकी थोड़ा सा बच जाएगा ना मुनाफा, ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो तो, अगर तुम्हारा अल्लाह पर ईमान है तो ये जो क्वांटिटी में तुम्हें गिनने में थोड़ा नज़र आ रहा है ये तुम्हारे लिए उस बहुत ज़्यादा माल से ज़्यादा बेहतर है जिसमें बरकत नहीं है। ये थोड़ा माल तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है अगर तुम मोमिन हो तो। वमा अना अलैकुम बिहफीज़, मैं तुम पर कोई ज़बरदस्ती नहीं करने वाला, मैं तो तुम्हें अल्लाह का पैगाम सुना रहा हूँ, तुम्हें एक अच्छी बात बता रहा हूँ, माननी है तो मान लो, नहीं माननी तो ना मानो। तो ये जो इजाफा होता है, बढ़ोतरी होती है, ये सिर्फ आखरत में नहीं होती, ये दुनिया में भी होती है। ये आयत करीमा बड़ी गौर तलब है जो हम पढ़ रहे हैं कि जो तुम सूद में माल देते हो वो बढ़ता नहीं है अल्लाह के नज़दीक, और इंसान कहे जी सूद वाला बढ़ता है, अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह के नज़दीक नहीं बढ़ता, अल्लाह के कागज़ों में नहीं बढ़ता, यानी अल्लाह उसकी बरकत उसका फ़ायदा इंसान को नहीं देते, ये मुराद है। इंसान के मेरे पास तो जो है क्वान्टिटी में माल ज़्यादा आया है, तो ये समझाने के लिए अल्लाह के नज़दीक वो नहीं बढ़ता। और जो तुम ज़कात देते हो और तुम अल्लाह की रज़ा चाहते हो, ये लोग अपने माल को कई गुना करने वाले हैं। अब ये इसमें कोई बात नहीं है कि ये आखरत के हवाले से है, ये दुनिया के हवाले से भी है। और यही बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में कई जगह फरमाई है, एक जगह नहीं फरमाई, कई जगह पर फरमाई है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सूरह सबा आयत नंबर 39, قل ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له। ऐ अल्लाह के नबी आप फरमा दीजिए बेशक मेरा रब फैला देता है रिस्क को जिसके लिए चाहता है अपने बंदों में से, ويقدر له और तंग कर देता है जिसके लिए चाहता है। ये रिस्क अल्लाह की तरफ से होता है, अल्लाह जिसके लिए चाहे बढ़ा दे, जिसके लिए चाहे कम कर दे। وما انفقتم من شيء فهو يخلفه, तुम जो भी खर्च करोगे فهو يخلفه, अल्लाह तुम्हें उसका जानशीन अता करेंगे। यानी ये अल्लाह का वादा है और अल्लाह का वादा सच्चा होता है। अल्लाह का वादा ये इंसान जो भी खर्च करे अल्लाह उसको उसका जानशीन अता करेंगे। अगर एक इंसान ने 1 लाख खर्च किया, अल्लाह उसको 1 लाख, 1 लाख की जगह पर अल्लाह उसको ज़रूर अता करेंगे। वो 1 लाख अता करेंगे, 10 लाख अता करेंगे, कितना अता करें। और ये इंसान को दुनिया में फ़ायदा होता है और आखरत में तो फिर फ़ायदा होता ही होता है। ये दुनिया का फ़ायदा ये है कि इंसान जो भी माल खर्च करता है इंसान को उतना ही माल, उतना या उससे ज़्यादा इंसान को मिल जाता है।
دنیا کے اندر تم جو بھی خرچ کرو گے فہو یخلفو، اللہ تمہیں اس کا جانشین، اس کا تمہیں اللہ خلیفہ، خلیفہ کیسے کہتے ہیں؟ جانشین، اللہ اس کا تمہیں جانشین دے گا. جانشین کیا ہوتا ہے؟ کہ جو تمہارا نکلا ہے اس کی جگہ پر دوسرا مال آ جائے گا. وہو خیر الرازقین، اور اللہ سے بڑھ کر رازق کون ہے؟ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، صحیح حدیث ہے، کہ ہر روز دو فرشتے اللہ کی طرف سے مقرر ہوتے ہیں. ایک فرشتہ دعا کرتا رہتا ہے، فرشتوں کی دعا قبول ہوتی ہے. ایک فرشتہ دعا کرتا رہتا ہے، اللہم اعطی منفقا خلفا، اے اللہ خرچ کرنے والے نے جتنا خرچ کیا اس کو اتنا ہی مال مزید دے دے، اللہم اعطی منفقا خلفا. اور دوسرا فرشتہ بد دعا کرتا رہتا ہے، اللہم اعطی ممسکا تلفا، اے اللہ روکنے والے کا مال تباہ کر دے. اور فرشتوں کی دعا قبول ہوتی ہے. صحیح بخاری صحیح مسلم اور ایک حدیث ہے، شاید صحیح حدیث ہے. تو انسان جتنا خرچ کرتا ہے انسان کو اتنا ہی مال ملتا ہے. اور سورہ بقرہ میں تو اللہ نے بڑی زبردست مثال دی. اللہ نے فرمایا، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ. جو لوگ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال اس دانے کی طرح ہے کہ جس سے سات بالیاں نکلتی ہیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہوتے ہیں. تو گویا کہ 700، ایک دانے سے 700 دانے. اور صرف اتنا نہیں، واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جس کے لیے چاہتے ہیں اس سے بھی کئی گنا بڑھا دیتے ہیں. اور پھر فرمایا، واللہ واسع علیم، اللہ کے ہاں تو وسعت ہی وسعت ہے، اللہ کے ہاں تو کمی ہے ہی نہیں. وللہ خزائن السماوات والارض، علیم جاننے والے ہیں. کیا مطلب جاننے والے ہیں؟ یہ صدقے کے بدلے کے ساتھ جاننے کا ذکر کیوں آیا؟ کہ ایک بندے نے کس نیت سے دیا ہے. جیسی نیت ہوگی، نیت سے انسان کا مال کا بدلہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. اس میں پیچھے صرف نیت ہوتی ہے، انما الاعمال بالنیات. ایک شخص کی نیت، بعض دفعہ دو لوگ ایک جتنا مال خرچ کرتے ہیں، ایک کی نیت میں بہت خلوص ہوتا ہے، اس کو اس کے مال کا دوسرے کے مقابلے میں ممکن ہے لاکھوں گنا زیادہ فائدہ ہو جائے. اور اس کی بڑی واضح مثالیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا وہ اور جنہوں نے بعد میں خرچ کیا برابر نہیں ہو سکتے. لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل. پھر آپ نے فرمایا کہ صحابہ کرام کا، جو پہلے صحابہ کرام ہیں، ان کا ایک مد خرچ کرنا بعد والوں کے جبل احد کے برابر سونا بھی خرچ کریں تو ان کا ایک مد خرچ کرنا زیادہ افضل ہے. تو اصل میں انسان نے کس نیت سے خرچ کیا، کن حالات میں خرچ کیا، تو واللہ واسع علیم، علیم کا مطلب یہ ہے اللہ جاننے والے ہیں کہ ایک شخص نے کس صورتحال میں مال خرچ کیا ہے. تو انسان کے دل میں کتنا جذبہ اور کتنا خلوص ہے، اللہ کو انسان کتنا راضی کرنا چاہتا ہے. تو اگر ہم اپنے مال میں بڑھوتری، اپنے مال میں اضافہ چاہتے ہیں، اس کا آسان طریقہ کار یہ ہے کہ ہم مال کو اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ دیں. اس سے ہمارے مال میں برکت بھی بڑھتی ہے، تھوڑا مال ہمیں کفایت بھی کر جاتا ہے، اور ہمارا مال باقاعدہ بڑھتا بھی ہے. اور پھر اصل فائدہ تو آخرت کا ہے، وہ تو ہے ہی ہے. دو لوگ قابل رشک ہیں، ایک وہ شخص جسے اللہ نے علم کی دولت دی ہو اور وہ علم آگے پھیلائے، قرآن کا علم دیا ہو اسے آگے پھیلائے، اور دوسرا وہ شخص جسے اللہ نے مال دیا ہو اور وہ مال جو ہے وہ یہاں بھی خرچ کرے یہاں بھی خرچ کرے. صحیح حدیث مبارکہ کے مطابق، اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، اللہ وہ ذات ہیں جنہوں نے تمہیں پیدا فرمایا، ثم رزقکم پھر انہی نے تمہیں رزق دیا. رزق سارا سارا اللہ کی طرف سے، پیدا بھی اللہ نے کیا، تمام رزق نعمتیں بھی ساری اللہ نے دیں. ثم یمیتکم پھر وہ تمہیں مارے گا بھی، ثم یحییکم پھر وہ تمہیں زندہ بھی کرے گا. اس آیت کے اندر ہر چیز ہی تقریباً آ گئی ہے. پیدا کرنے والا پہلی دفعہ، تخلیق کرنے والا وہ بھی اللہ، تمام رزق انعامات دینے والا وہ بھی اللہ، پھر فوت کرنے والا بھی اللہ، اور جب پہلی دفعہ اس نے پیدا کیا ہے تو دوبارہ تمہیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے والا بھی اللہ. اور جب یہ تمام کام اللہ رب العالمین کرتے ہیں، اور مشرکین مکہ اس بات کو مانتے ہیں کہ یہ تمام کام اللہ ہی کرتے ہیں. مشرکین مکہ کے مطابق اگر ان سے سوال کیا جائے کہ کیا یہ کام تمہارے شریکوں میں سے کوئی کرتا ہے، مشرکین بھی کہتے ہیں ہمارے شریکوں میں سے یہ کام کوئی نہیں کر سکتا. تو پھر اللہ کا ان سے سوال ہے کہ اگر یہ کام کوئی بھی نہیں کر سکتا تو پھر تم عبادت غیر اللہ کی کیوں کرتے ہو؟ وہی جو میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا تھا کہ توحید ربوبیت سے توحید الوہیت کو ثابت کرنا. اللہ وہ ذات ہیں، مشرکین بھی اس کو مانتے ہیں، موحد بھی مانتے ہیں، مسلمان بھی مانتے ہیں، اللہ ہی نے پیدا کیا تمہیں، اللہ ہی تمہیں رزق دیتے ہیں، اللہ ہی تمہیں ماریں گے، اللہ ہی تمہیں زندہ کریں گے. حل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء، کیا ہے تمہارے شریکوں میں سے کوئی جو کر سکے ان میں سے کوئی شے بھی؟ سوال ہے مشرکین سے،
और मुशरिकीन भी इस बात को मानते हैं कि इनमें से कोई काम हमारा कोई शरीक नहीं कर सकता, कोई लात मनात उज्जा हुबुल, कोई नेक बुजुर्ग अम्बिया अउलिया कोई ये काम नहीं कर सकता, मुशरिक भी इसको मानते हैं। वला इन सअलतहुम मन खलक अस्समावाति वल अर्ज़ ला यकूलून अल्लाह, अगर आप इनसे सवाल करेंगे आसमान और ज़मीनों को किसने पैदा किया तो ये कहेंगे अल्लाह ने पैदा किया। वला इन सअलतहुम मन खलकहुम ला यकूलून अल्लाह, अगर इनसे पूछेंगे कि इन्हें किसने पैदा किया कहेंगे अल्लाह ने पैदा किया। तो सवाल है कि क्या तुम्हारे शरीकों में से कोई ये काम कर सकता है, मुशरिकीन का जवाब भी ये कोई ये काम नहीं कर सकता। जब कोई ये काम नहीं कर सकता तो इसका मंतकी नतीजा ये है कि फिर इबादत के लायक भी अल्लाह ही है। जब सारे इनामात अल्लाह के हैं, जब तौहीद रुबूबियत अल्लाह की है उसमें अल्लाह अकेले हैं रब होने में, तो फिर इलाह होने में भी अल्लाह अकेले हैं, माबूद होने में भी फिर अल्लाह अकेले हैं, फिर इबादत में भी अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं है। लिहाजा फरमाया सुबहानहू व तआला अम्मा युशरिकून, पाक है बुलंद है अल्लाह उसे जो ये शिर्क करते हैं। फिर जब ये मानते हैं कि इनामात करने में, तख्लीक में, रिज्क में, हर चीज़ में अल्लाह अकेले हैं, तो फिर इबादत में औरों को क्यों शरीक करते हैं, फिर ये शिर्क क्यों करते हैं? अल्लाह पाक है और बुलंद है उन तमाम शिर्किया चीज़ों से जो ये शिर्किया अमाल करते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। सुभानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु شوقا إلى